इलेक्ट्रिक ईल। ये पानी में रहने वाली मछलियों में से एक किस्म पाई जाती है जो कि बिल्कुल सांप की तरह दिखती है। ये 5 से 13 फुट तक लंबी हो सकती है। इसकी अहम बात यह है कि ये अपनी हिफाजत के लिए आपको ऊपर भी पहुंचा सकती है। ये खतरा महसूस होने पर 500 वोल्ट का शॉक दे सकती है, जो कि एक इंसान की ज़िंदगी के लिए काफ़ी है। इनकी नॉर्मल एज 85 ईयर्स तक होती है और ये आगे और पीछे दोनों जानिब तैर सकती हैं।